नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे सर्दी, खांसी और कफ की प्रॉब्लम के बारे में। सर्दी के मौसम में अधिकतर लोगों के साथ ये समस्या हो जाती है, तो हम आपको आज बताएंगे इसका एक बहुत ही साधारण घरेलू उपाय, गुड़ खाने का तरीका और उसको खाकर आप किस तरीके से इन सारी समस्याओं से बचे रह सकते हैं। यदि ग्रसित हो जाए तो किस तरीके से इनको खत्म कर सकते हैं केवल गुड़ का उपयोग करके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जो भी मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से निवेदन करना चाहता हूं। दोस्तों, आप यहाँ पर एक लाल बटन देख रहे हैं जिस पर लिखा हुआ है सदस्यता लें। इस बटन को दबा करके आप हमारी सदस्यता जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें और रोज हमारे वीडियो देख पाए, उनसे फायदा भी उठा पाए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं सर्दी के मौसम की, और इसमें होने वाली मुख्य समस्या जो है वो सर्दी, खांसी, फेफड़ों की प्रॉब्लम, कफ की प्रॉब्लम, दर्द की प्रॉब्लम, इन सारी समस्याओं के लिए आज हम आपको बताएंगे कि गुड़ को आप किस तरीके से उपयोग करें इन सारी समस्याओं के लिए, और किस तरीके से आप इन सारी समस्याओं से निपट सकते हैं केवल गुड़ का उपयोग करके। दोस्तों, गुड़ जो होता है ये बहुत सारी चीजों को खत्म करता है। सर्दी के मौसम में रामबाण कह सकते हैं आप, बहुत शानदार घरेलू उपाय है स्वस्थ रहने के लिए। गुड़ की जो तासीर होती है ये गर्म होती है, इस वजह से ठंड में काफी राहत देता है। एक चीज और रहती है, इसको यदि आपको गर्मी के मौसम में खाना है तो आप पानी के साथ मिलाकर इसको खाते हैं तो आपको ये ठंडी तासीर देगा, यानी गर्मी नहीं करेगा। शरीर को डिटॉक्स करता है, शरीर की जो गंदगी होती है उसको बाहर निकालता है। कान के दर्द, खून की कमी, भूख न लगना, आंखों की रोशनी, याददाश्त की कमजोरी, महिलाओं की समस्याएं, ऐसी ढेरों समस्याओं के लिए अकेला गुड़ सफिशिएंट है, काफी है इन सारी समस्याओं के लिए। तो आज मैं ऐसे ही कुछ चीजों को, कुछ जो मुख्य सर्दियों की जो समस्याएं होती है उनमें गुड़ का उपयोग कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले सर्दी, खांसी और कफ की जो समस्याएं हैं उनके लिए सिंपली गुड़ की चाय बना लें आप। जब आप चाय बनाते हैं तो उसमें शक्कर का उपयोग न करें, गुड़ का करें। बस इतना कर लें, दिन में 2-3 बार चाय पीते रहे, आपको पहली बात कभी सर्दी होगी नहीं। पूरी सर्दियों में, पूरे ठंड के मौसम में कभी ये समस्याएं परेशान नहीं करेंगी। यदि आपको सर्दी हो चुकी, लग चुकी, कफ की प्रॉब्लम आ गई है तो आप इसका रेगुलर सेवन कर दें, आपकी वो सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। और ज्यादा फायदे के लिए इसमें 2-4 तुलसी की पत्तियां मिला सकते हैं, 1-2 काली मिर्च मिला सकते हैं। यदि आपको गैस की समस्या हो गई है या हो रही है या हो चुकी जो भी है, तो उस स्थिति में खाना ना पचने की समस्या हो, इंडाइजेशन होता हो, तो थोड़ा सा गुड़ खाने के बाद में रोज खाएं, विशेषकर सर्दी के मौसम में। ये सारी दिक्कतें आपकी स्थायी रूप से पूरे साल के लिए खत्म हो जाएंगी। इसके अलावा पीरियड के समय महिलाओं को बहुत सारी दिक्कत होती है, जैसे दर्द होना, कमजोरी की समस्या और मासिक का सही से नहीं आना, थोड़ा बहुत आता है और खत्म हो जाता है। इन सभी के लिए आप उन 5 दिनों में गुड़ का ज्यादा सेवन करें। गुड़ चाय बनाकर पिए, गुड़ की, सादा गुड़ खाएं, या जैसा भी आपको अच्छा लगे वैसा आप गुड़ का ज्यादा सेवन करें। इसके सिवा यदि सर्दी में कान का दर्द होता है, अक्सर ये प्रॉब्लम भी लोगों को हो ही जाती है, ऐसे में आप थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा सा घी दोनों को मिलाकर खाइए, कान के दर्द में तुरंत आराम मिल जाएगा। फोड़े फुंसी होने पर गुड़ खाएं, नेचुरली ब्लड को साफ करता है, ये फोड़े फुंसी ठीक हो जाएंगे आपके। इसके अलावा मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, गले और फेफड़ों के इन्फेक्शन में बहुत फायदा करता है। अस्थमा का रोग बड़ा भयंकर हो जाता है इस मौसम में, तो अस्थमा के रोगी यदि गुड़ और काली तिल के समान मात्रा में मिलाकर लड्डू बनाकर रख लें, रोज सुबह शाम 1-1 लड्डू खाएं, तो उनको अस्थमा पूरी ठंड के मौसम में बिल्कुल तकलीफ नहीं देगा। खांसी, गले में खराश, इन्फेक्शन के समय अदरक के रस को थोड़ा सा गुड़ डालकर गर्म कर ले, दोनों लिक्विड हो जाएं, तो उसको आप टेबल स्पून से लेकर खा सकते हैं, फूक फूक कर, बहुत आराम मिलेगा आपको। सांस के रोगी गुड़ और सरसों का तेल जो होता है दोनों को मिक्स करके उसका सुबह शाम सेवन करें।
सांस के रोगियों को बिल्कुल भी समस्या नहीं होगी, इतनी आसानी से उनका ये मौसम निकल जाएगा, उनको आश्चर्य होगा। जरूर करके देखें, बहुत पुराना प्रयोग है। जोड़ों का दर्द भी अक्सर इस मौसम में बहुत तकलीफ देता है। थोड़ा सा गुड़ अदरक के साथ चबा चबा कर खाइए, और इसे यदि सुबह खाली पेट खा सके तो और ज्यादा फायदा मिलेगा, तुरंत फायदा मिलेगा। पीलिया होने पर सोंठ में थोड़ा सा गुड़ मिलाकर खाएं, बहुत जल्दी आराम मिलेगा। गले की समस्या, गले में थ्रोट जो इन्फेक्शन होता है, गले का संक्रमण, वो भी इस मौसम की खास बात है। तो इसमें आप सबसे अच्छी चीज गरम गरम चावल बनाएं और उस चावल में थोड़ा सा गुड़ डाल करके खाएं। गरम चावल में शक्कर नहीं डालें या अन्य कोई चीज नहीं डालें, सिर्फ गुड़ डालें और उसको मिक्स करके खाएं। आपको गले के इन्फेक्शन में तुरंत राहत मिलेगी। यदि दर्द हो रहा होगा तो तुरंत बंद हो जाएगा। खट्टी डकारें आती है इस मौसम में, तो गुड़ और काले नमक को मिलाकर खा लें, आपको तुरंत फायदा हो जाएगा। एनीमिया की समस्या, ये भी एक गंभीर समस्या है, अधिकतर लोगों में ये पाई जाती है। आप पूरे साल खाने के बाद में छोटा सा टुकड़ा गुड़ आदि खाते रहते हैं तो आपको एनीमिया, आयरन की कमी की समस्या जीवन में कभी भी नहीं होगी। ये कुछ ऐसे प्रयोग हैं, यदि आप इनका फायदा उठाना चाहते हैं तो आप सर्दियों के मौसम में इनका प्रयोग करें। आपको एनीमिया की या ये कफ वगैरह की जो प्रॉब्लम है, ये पूरे साल आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। जिन लोगों को भूख न लगने की समस्या होती, आंखों की रोशनी कम हो जाती जिनकी, या जिनको याददाश्त कम होने की समस्या होती है, वो गुड़ को खाने के बाद में खाली पेट कभी भी खाएं। इसका ज्यादा इस्तेमाल करें, थोड़ा सा आपकी आंखों की रोशनी बेहतर होने लगेगी, याददाश्त की समस्या ठीक हो जाएगी, और खून की कमी निश्चित तौर पर, कान का दर्द, जोड़ों का दर्द, सभी के लिए गुड़ बेहद फायदेमंद है। तो जरूर उपयोग करें, सर्दी के मौसम में आपको स्वस्थ रखेगा गुड़। दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो से फायदा उठा पाए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।